ओ सामने भी दूर दराज पहाड़ नजर आते पे है दोस्तों। पुराना कुआं वे जिवें फिल्मां वेखे ने पे बड़ा निरियां बूटियां लगे बूटियां दे विच जाग के वजना पे पौंदा। ए मकई आ सब मिठे दी गोभी दी फसल है बड़ी सोहनी माशाल्लाह माशाल्लाह। है वेखो सोहनी छली होई तां। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? सेहत भी ठीक है। मैं थोड़ा मोहम्मद इस्माइल, तुसी वेख रहे हो मेरा चैनल साडे व्लॉग। अज असी आए हैं वादी सून, इत्थे कम आई ते रात इत्थे ही ठहरे हैं। सुबह उठे हुण अस वीडियो बनाई, अस तुहानूं वादी सून दा माहौल शोल विखाने। इत्थे साडा एक दोस्त है यासिफ, उहदे कोल रात रहे हैं ते उहदी तुहानूं मकई दी फसल विखाने। बाकी इत्थे आलू काश्त होए, मिर्चां, इस तो इलावा गोभी वगैरह। और इत्थे एक पुराना खूह है वो तुहानूं विखाने, नाले आस पास दा माहौल तुहानूं विखाने। इंशाअल्लाह तुहानूं अज दा साडा व्लॉग पसंद आसी ते चलो शुरू करते हैं अज दी वीडियो। है दोस्तों पुराना कुआं वे जिवें फिल्मां विखाने पे बड़ा गहरा वे, तुहानूं विखाने गहराई कोशिश करेने। लेकिन हुण चलदा को नहीं पिया, खत्म हो गया। अगे तो चलता होंदा है किसी जमाने, बल्कि कुछ साल पहले तक भी चलता है, लेकिन हुण को नहीं चलता। बड़ा गहरा वे, कम तो कम ये हो सी 30-35 फुट गहरा हो सी। बस जी चढ़ाई की हुई ने ये पुराने दौर की पत्थर के नाल सारी उत्ते चाड़ के ले आए। बड़ा बेहतरीन बना पुराने वक्त के हिसाब। दरबार है जी सखी मोहम्मद खुशहाल साहब दा, उन्होंने कबर मुबारक है। होर कबर वगैरह भी हैं। नहीं नहीं 600 तो कुछ जिच हुई। छे सौ तो कुछ जिच हुई। हाँ वेखो दोस्तों, अस वधे वादी सून केसर खेतों दे विच मर्चां लगी हुई। गोभी ओ सामने उत्ते दद्दड़ शहर है। दद्दड़ शहर है सामने उत्ते, इस पास ही उत्ते आबादी कड्डे ते। गोभी बड़ा सोहना लगो। नाल अपना भाई इब्राहिम है, अगे आसिफ साहब हैं, उदी मकई वंज वेदे मकई लगी हुई है। बड़ा ही सुकून माहौल है। नाल इधर पर खबेकी झील है इस साइड ते।
कम आया से वादी सून एक अस आख चलो तो वादी सून का माहौल ही विखा देने खेता शेतां ते फसलां वगैरह सामने उत्ते आबादी बड़ी प्यारी खूबसूरत जगह ते आबादी बनी हुई। ओ सामने पहाड़ हैं पिछो इत्थे वैसे सुबह सुबह दी वाक की जाए बड़ा मज़ा आंदा। सूरज ही निकल आया। बड़ा ही पुरसकून माहौल है। कोई शोर दी आलूदगी नहीं, कोई मिट्टी गंदगी नहीं है, सुकून माहौल है बिल्कुल। इस पास घर शहर हैं। सब्जा वेद पे ओ सामने भी दूर दराज पहाड़ नजर आते पैन। बड़ा ही खूबसूरत माहौल है। बस पिंडा थावां दी जिंदगी का मजा ही हो रहा। पुरसकून माहौल, सरसब्जा, फिजा विच आलूदगी कोई नहीं, कोई भी मट्टी वगैरह या इस तरह ऐ मर्चा लगी हुई हैं विद पे सुरख मिर्च लगी हुई सब दी तुहानू विखाना है। अगे सब दी लगी हुई हो सन। इधर भी सुरख मिर्च लगी है। शतूत दा दरख्त है, बड़ी सोहनी छां है दी। ओ पर बंदा काम करेंदा ओदा ओ सामने राह विचों कच्चा जा छोटा जा रास्ता है। भी गोभी लगी हुई है। उत्ते सामने लगा हुआ ट्यूबवेल, बोर होए बड़े। इत्थे बोर तकरीबन 400 फीट इतना इत्थों तक बोर होवे न। ओ सामने आबादी ट्रैक्टर खला है, उत्ते बोर है। किथे आस तेरी सोलर प्लेटा लाई हुई जमींदार।
है दरख्त लगे हुए हैं बड़े पुराने फुलाई दे दरख्त, दूसरे दिन फुला दा लक्कड़, बड़ी खूबसूरत छां होंदी इन्हां दी लक्कड़, बड़ी खूबसूरत छां होंदी इन्हां दी। गाँव की जिंदगी का अपना ही मज़ा, खालस हर शय मिलती तकरीबन। उत्ते गाइयां चरदियां वधियां, उत्ते गाइयां चरदियां वधियां, जिन्हों इंग्लिश काओ भी आख्या वैंदा। राह वेदे प्यो जी निक्के निक्के छिरकां बनियां होइयां। पंजाबी लोग तो समझते हैं छिरकां के होनियां, उर्दू वाले घट वादी समझते हैं। साडा वाद है भी पंजाबी भी लोग, असी बनाने हैं पंजाबी ज़्यादा। सामने डेरा पा गाइयां मजियां वधियां चरदियां माशाल्लाह। तला बात खेतों को आ गए। ये आलू की फसल काश्त हुई पई है, हल शल वाहन गोडी शोडी हुई पई। आलू उस तो बाद गोभी मरचां थूम और इंजा बहुत सब्जियां इत्थे काश कीतियां होइयां। वादी सून दे बारे तो जानदे ही हो सो। आई मरज लगी हुई, इत्थे सूर ही बड़े न। ऐसा भी मरे लगी हुई वेद प्यो। सूना दी सा भी मरज होंदी बड़ी कोड़ी, तबाही ला देंदी बिल्कुल। आ गई जी मकई, ये साढ़े संगिए दी मकई आई तो बड़ी जबरदस्त, लेकिन सूर जड़े होंदे न साढ़े को बैड़े सदे हुए ने, उन्होंने तबाही ला छोड़ी, विच वड़े न किदें उन तो फसल बेचारे दी सोहनी खलोती है। सामने वधिया बकरियां, बाबा ही वदा एक कोठा जब पाया, बाबा तो नहीं चाचा है खैर, वेद पे ना सारी पहाड़ है। धुप्प उठते तो नाले असी पैदल चल रहे हैं बहुत सारा, कुछ जिसम मुंजी गर्म हो पसीना होना आंदा पिया गर्मी ना। किदे अग्गा भाई बहन दे भाई
कुछ निकलियां पईयां छलियां। है वेखो सोहनी छली होई तां इत्थे बहुत जे चोरी चकारी दा डर कोई नहीं। राती हुण सुत्ते हैं डेरा टाए पाई बू दरवाजे शरवाजे खुले कोई मसला ही नहीं है कोई कुछ नहीं। राह वेद प्यो निरियां बूटियां लगे बूटियां दे विच झाग के वजना पे पौंदा। ए मकई आ सब मिठे दी ए आ सब मिठा वे। ठीक है फिर अगर ना वड़दा चाड़िए सोहनी मकई खलोती है तो घट उजाड़ी सूरा ये फिर बच्ची आई पीछे तरी ना ये बच्ची खाए ए इब्राहिम साहब हैं ए जी बेरी दा दरख्त है सही घना दरख्त है बड़ी सोहनी छां है। ए जी बेरी दा दरख्त है सही घना दरख्त है बड़ी सोहनी छां है। बेरां दा मौसम को नहीं तो दिखा यहाँ तो बेर ही लगे हुए उत्ते घोंसले शौंसले बने हुए चिड़ियां दे। बड़ा ही खूबसूरत माहौल है। उम्मीद है तो वीडियो इंशाल्लाह पसंद आ सी साड़ी है दी पीटर लगा हुआ चलता पा फसलन पानी देने। इतना जी आलू गड़े ने जमीन है आलू प्लांटर लिखा ऑटोमेटिक मशीन है ट्रैक्टर ना ला के करे ने। आलू पैक होए पैन ये हुण अगे मंडियां च वैसे कुछ है होए पैन कुछ परा होए पैन। गोभी की फसल है बड़ी सोहनी माशाल्लाह। दोस्तों साड़ी अज की वीडियो तुहानू पसंद आई हो तो लाजमी विखाए तो लाइक कर दवाए तो कॉमेंट भी कर दवाए तो चैनल नू सबसक्राइब कर दवाए हो सके तो अगे वीडियो नू शेयर भी कर दवाए तो मिलते हैं अगली वीडियो में इंशाल्लाह। ओके अल्लाह हाफिज़।